नमस्कार मैं हूँ मनीशा जहां आप देख रहें ABNN News बिहार में बाढ़ के प्रकोब से अब हाहाकार मशने लगा है गंगा अपना उग्रतेवर बरकरार रखते हुए राज में कई जगहों पर नया हाइस लेवल बनाने को इताब है आसपास की बड़ी नदियों में सोन और पुनपुन का भी बढ़ते जल स्तर्ग सिती को गंभीर बना रहा है दो दिनों से तेजी से बढ़ रही गंगा गुरवार को भी इलाबाद से फरका तक लाल निशान के काफी उपर बह रही है मुंगेर को छोड़ कर सभी जगों पर या नदिलाल निशान से एक मीटर से जादा उपर है पतना और बकसर के साथ ही सभी तटवरते जिलों के दियारा शेतर के घरों में पानी घुसने लगा है बकसर कोच स्टेट हाईवे पर भी लगबग एक फुट पानी चड़ गया है भागलपूर में अनच 80 के कई जगों पर बाढ़ का पानी सडकों पर बहने लगा है इससे भागलपूर जिला मुख्याले का दूसरे जिलों से संपर्क कटने की सिती है दियारा में लगी खरी फसले डूब गई है वहीं समस्तिपूर जिले के मोहनपूर और मोहित दीन नगर प्रखंड की दरजनों पंचायतों का संपर्क जिला मुख्याले से कड़ गया है यहां गंगा का जल स्थर खत्रे के निशान से दो मीटर उपर बहरा है गंगा पटना के गांधी घाठ हाती दे और कहल गाउं में अब तक के उच्चितम स्थर के करी पहुँच गई है बता दें कि शुकरवार तक हाती दे में यह नदी नया उच्चितम स्थर बना सकती है वहाँ इसके जल का उच्चतम स्थर 43.17 मीटर से मातर 7 सेंटिमीटर नीचे है पुनपुन और सोन भी पटना में लाल निशान से काफी उपर जाने के बाद भी तेज रफतार से बढ़ रही है वहीं बिहार के गंगा किनारे के जिलों के लिए राहत देने वाले खबर ये है कि उत्तर प्रदेश के इलाबाद में गंगा का जल स्थर गुरुवार की सुवह से ही घटने लगा है डीम अमन समीर के अनुसार गंगा का जलसर इलाबार में 3 सेंटिमीटर प्रती घंटे की रफतार से कम हो रहा है इसका असर वक्सर समित राज के गंगा किनारे वाले अन जिलों पर भी आगामी 24-48 घंटे में दिखे गया वैसे इसका असर गुरुवार से ही यहां दिख रहा है कि गंगा का जलसर पहले की तुलना में कम तेजी से बढ़ रहा है बता दे की पटना में गंगा का पानी खत्रे के निशान से 1.29 मीटर ऊपर बह रहा है हाला कि जिन जिलों से गंगा गुजरती है वहां के प्रशासन को मुख्य मंत्रूई नितेश कुमार ने अलर्ट करने के निर्देश्ट किया है और बाढ़ प्रभावित लोगों की हर संभव मदद करने के लिए कहा है हलाकि कहा ये भी जा रहा है कि आने वाले दिनों में इस सिती में सुधार भी आ सकता है तो फिलाल के लिए इतना ही देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रही एबिनन न्यूस